क्या कर रहे हैं? अकेला अकेला खेल रहे हो रोजर? बोरिंग लग रहा है इसलिए अकेला अकेला हाथ खा रहे हैं क्या? ले मेरा बच्चा अकेला अकेला बोर हो गया इसलिए अपना खुद का साथ ही खेल रहे हो। ये कौन सा गेम खेल रहे हो रोजर? मेरे को भी बोलो, मेरे को भी खेलना है। क्या क्या गेम है ये? हाँ, नहीं बोलेगा? कौन सा गेम खेल रहे हो ये? ऐसा ऐसा लेट वेट के ऐसा कौन सा गेम खेलता है रोजर? ओए, नहीं वो बेडशीट है, वो बेडशीट के साथ गेम नहीं खेलता है, ठीक है।